बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हर वो काम जो अलहुब्बु लिल्लाह वल बुग़्ज़ु लिल्लाह की बुनियाद पर किया जाए वही नेकी कहलाता है। नेकी का तसव्वुर इस्लाम में इस कदर वसी है कि अगर अल्लाह की मोहब्बत में सांस भी लिया जाए तो वो भी नेकी ही कहलाएगा, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानी में सांस लेना भी गुनाहों में लिखा जाएगा। यही वजह है कि बाज़ सूफियाए किराम ने यहाँ तक कह दिया कि जो दम गाफिल सो दम काफिर। जो सांस भी उससे गफलत में आता है वो सांस भी काफिर हो जाता है। ज़ेरे नज़र वीडियो में आप एक गाड़ी पर बैठी औरत को परिंदों को आज़ाद कराते हुए देख रहे होंगे। बदबख्तों का पेशा ही यही है कि वो मुख्तलिफ परिंदों को जंगलों से पकड़कर पिंजरों में कैद करके लाते हैं और उन्हें फिर शहरों में घुमाते रहते हैं। परिंदों की हालत देखकर लोगों को रहम आता है, उन्हें पैसे देते हैं तो वो परिंदों को छोड़ देते हैं। रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात इन ज़ालिमों को हदायत अता फ़रमाए और इन परिंदों को छुड़ाने वालों को अपनी शान के मुताबिक अजर अज़ीम अता फ़रमाए। आमीन सुम आमीन।